Welcome back to my channel Technique Expert. Today I will show you Coolways unboxing. One sunglasses from ordering from Paytm. So without wasting जैसा भी देख सकते हैं ऐसा बॉक्स होगा। इस बॉक्स के अंदर होगा लगभग 1 फ्रेम फॉर्मेट। नेक्स्ट ऑर्डर अभी कुछ दिनों में आएगा, इसकी भी अनबॉक्सिंग कर देंगे आप लोग, टेंशन मत लीजिए। प्राइस देख लीजिए। इस तरह का बॉक्स मिलेगा बॉक्स के अंदर, और ये बहुत बढ़िया चीज़ है। और ये हैंडलिंग के लिए सही रहेगा, हैंडलिंग से अच्छा काम करता है। ये बॉक्स के अंदर क्वालिटी बेस्ट नहीं कह सकते लेकिन गुड है। सनग्लासेस तो नहीं देगा, देख सकते हैं। कैसा लग रहा है? थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस चैनल।